चैन है BX6FI है, जो अभी शोरूम से लाए हैं, जो 500 में फर्स्ट सर्विस हुई थी, अभी दूसरी सर्विस हो रही है। और इसमें सर्विस का मतलब क्या होता है, इसका सामान चेंज करना सबसे जरूरी है। देखिए एयर फिल्टर, जो एयर फिल्टर और मोबिल फिल्टर जो चेंज करना जो इस बैग है, उसी बैग का होंडा कंपनी का, होंडा कंपनी का एयर फिल्टर और मोबिल फिल्टर और मोबिल मोबिल भी BX6 बैग में BX6 की मोबिल यूज करिएगा, नहीं तो दूसरा मोबिल चेंज करने से क्या होता है, गाड़ी में बहुत सारा प्रॉब्लम आता है, सस्ता के चलते गाड़ी खराब हो जाती है। इसीलिए देखिए ये बोच की है, BX6 की मोबिल है, और हम ये मोबिल डालेंगे और एयर फिल्टर डालेंगे और मोबिल फिल्टर डालेंगे और फटाफट इसको सर्विस करते वीडियो में बने रहे।